तो हेलो गाइस, स्वागत है हमारे ब्लॉग में। तो देखिए मम्मी जा रही है बूट देने के लिए, तो हम सिर्फ साथ में जा रहे हैं। मम्मी कही चलो साथ में, हम साथ में जा रहे हैं। तो देखिए रोड ऐसा लग रहा है लॉकडाउन है। तो देखिए आ चुके हैं दादी के यहाँ, तो यहीं से भी लेंगे बूट का कागज। देख लीजिए ले रही है बूट का कागज। तो देखिए आ चुके हैं जिला परिषद, यही बूट पड़ेगा। तो देखिए मम्मी का ये बूट देने के लिए हमको अंदर आना अलाउ नहीं था, तो हम बैठे हुए। तो देखिए मम्मी बूट देकर आ गई है, तो अब जा रहे हैं घर। उससे पहले जाएंगे मुर्गा लाने के लिए नहीं सराय। तो देखिए जा रहे हैं हम और मम्मी। तो देखिए आ चुके हैं दुकान। तो देखिए हमारा मुर्गा बन रहा है, देख लीजिए। तो अब ले लिए मुर्गा, अब जा रहे हैं घर। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।